नमस्कार दोस्तों, ये पंजाब नंबर की 12 चक्का 3118 गाड़ी है। पंजाब का इसका बॉडी केबन है। और टायरों की बात करें, गाड़ी के नीचे लमसम 1 लाख रुपए के टायर हैं। अगर तो टायर आपने लेने हैं तो साथ में ले सकते हो, नहीं तो सौदे वक्त 90,000 रुपये के टायर आप उतार सकते हो। 25 फीट ये गाड़ी है और इंश्योरेंस इसका 8-9 महीने अभी तक पेंडिंग पड़ा है। इसका प्राइस की बात करें, पार्टी इस गाड़ी का 17.5 लाख रुपये डिमांड कर रही है। बाकी आपकी मौके पर डील जहां मर्जी हो सकती है। पंजाब नंबर की 3118 16 मॉडल।